हेलो दोस्तों, मैं विवेक प्लम्बर। यहाँ पास देखिए टंकी से पानी ये उतरा है, मतलब पाइप ये उतरा है। वो एक आधा का टी लगा है, वो अंदर अंदर गया है किचन में। वो आरओ का पॉइंट बनेगा वहाँ पास। और ये आया है 1 इंच एल्बो लगा है। फिर आगे आके एक आधा का रिड्यूसर। दीवार से 2.5 फीट की दूरी में वॉशिंग मशीन का पॉइंट बनेगा। नल का पॉइंट फ्लोर से 4 फीट है हाइट इसका। हेलो दोस्तों, तो ये वॉशिंग मशीन का पॉइंट ये बन गया। यहाँ पास अभी इसका नल नहीं आया है।